हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू इनफोका स्टेनोग्राफी। आज एक तो बिगिनर्स के लिए क्लास दे रहा हूँ, वो पीट्समैन का लर्निंग स्टूडेंट के लिए, बिगिनर स्टूडेंट के लिए। वो चैप्टर का नाम है बिग सर्कल। तो बिग सर्कल मतलब बड़ा सर्कल। सर्कल का जो रूल था वही लेट मोशन, कभी बड़ा हो जाएगा। लेकिन कहाँ पर बिग सर्कल होगा? जहाँ पर एच डब्ल्यू डबल कंसोनेंट आएगा, एच डब्ल्यू डबल एस एच जेड एस सी, ये सब आने से बिग सर्कल है डबल कंसोनेंट। लेकिन रूल सेम रूल जो आप लोग किए थे सर्कल का चैप्टर, एक तो स्टेस्टो का साथ लेट मोशन, दो तो स्टेस्टो का साथ, अगर एंगल होगा तो एंगल का बाहर लेफ्ट या राइट होगा, अगर एंगल नहीं होगा तो लेट मोशन होगा, काफ स्ट्रोक इन साइड ऑफ डी काफ, बस सही एकदम रूल। यहाँ पर भी एच डब्ल्यू बिग सर्कल चैप्टर में सेम रूल, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, छोटा सा रूल है। तो आप लोग देखिए, फॉलो कीजिए। आज एक बिगिनर स्टूडेंटर जन दिखी सही एक लर्निंग है चैप्टर, चैप्टर का नाम होच्छे बिग सर्कल। तो बिग सर्कल हलो डबल कंसोनेंट, स्ट्रोकर संगे डबल कंसोनेंट एले सेगुलो बिग सर्कल। किंतु कंसोनेंटर मध्य की हवा चाहिए, की थाका चाहिए, एच डब्ल्यू एस एस एच जेड एस सी, एगुलो सब थाकते हबे। अन्य कोनो डबल कंसोनेंट हलो हबे ना, खाली सर्कलर जन्य एस के थाकते हबे, एस एर संगे आरेकटा एस बा एकटा डब्ल्यू थाकते हबे, एइटाई हलो डबल कंसोनेंट। तो लेट मोशन सार्केल जा तुम्हारा रूल कर सेम रूल, एक स्टेस्टोक संगे जो सार्केल जो कर तक कि लेट मोशन, और दोटो स्टेस्टोक संगे जो सार्केल कर तक कि जदि एंगल है तेल एंगेल बहरे से क्षेत्र में लेफ्ट राइट दोटो मोशन होते जो रूल छो अपोजिट साइड अफ द एंगल और आउटसाइड अफ द एंगल, और जो एंगल होना तक लेफ्ट लेफ्ट मोशन हो तो এখানেও তাই সেম রুল, খালি সার্কেলটা বড় হয়ে যাবে, কারণ ডবল কনসন এস ডাব্লিউ এস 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 জেড এগুলো সার্কেল হবে। আর গ্রাফটা কী করেছিল, ইনসাইড অফ দি কাপ, লেফট রাইট কিছু একটা হবে, কোই মানে কোনো ঠিক নেই। তো চলো আজকে দেখা যাক চ্যাপ্টারটা কীরকম কীরকম তোমরা মাথায় নিতে পারো, দেখা যাক। এগোই আমি, তোমরা তাহলে ফলো করো, ঠিক আছে। তাহলে কি বলেছিলাম যে ডবল কনসোনেন্ট, সেই ডবল কনসোনেন্ট কি হওয়া যায়, এস ডাব্লিউ এস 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 জেড বা এস সি, এগুলো হলো ডবল কনসোনেন্ট, ঠিক আছে। তো সার্কেলটা কিরকম হবে, লেফট মোশন হবে, আর একটা সার্কেল এটা হয়ে যাবে রাইট মোশন, ঠিক আছে। এবার আমি রুলে আসছি, দেখো একটা স্টেস্টকের সঙ্গে যখন শুরুতেই বিগ সার্কেল থাকবে, মানে এই জিনিসটা শুরুতেই যখন থাকবে তখনই এটা হয়ে যাবে এস ডাব্লিউ, ঠিক আছে। যেমন ধরো সুইট, সুইচ, সুইট, ঠিক আছে। তাহলে স্টেস্টকের যখন স্টেস্টকের সঙ্গে যখন শুরুতে বিগ সার্কেল মানে এস ডাব্লিউ, এটা গেল এক নম্বর রুল। নম্বর টু, যদি মাঝখানে শেষে যদি বড় সার্কেল হয়
তখন এইচ ডাব্লু হয় না, তখন এসএস বা এস জেড বা এস সি, এইচ ডাব্লু খালি শুরুতেই হয়। যেমন ধরো এইটা শেষে আছে, তাহলে এটা মানে কি হতে পারে এস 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 জেড এস সি এসব হতে পারে, এগুলো তাই এস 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 সি বা এস জেড। তাহলে দেখা যাচ্ছে যে শুরুতে যদি বিগ সাইকেল হয় তাহলে খালি এস ডাব্লিউ, আর শেষে যদি হয় তাহলে এস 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 জেড বা এস সি। ঠিক আছে, এবারে আস্তে আস্তে ওয়ার্ড বানায় এক্সাম্পল, ডেজ ইজ কেসেস রেজেস রেসেস কেসেস ঠিক আছে, শেষে হলে বিকশাট এসএস এস জেড বা এস সি। নাম্বার থ্রি, এরা মিডিলে হয়, মিডিলে কিন্তু এই যাবো না, মিডিলে খালি এস জেড এস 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 সি, আমার এরকম একটা আছে। এরকম দুটো আছে, তার মানে এখানে এস জেড এস সি বা এস এস। ঠিক আছে, নানা এক্সিস্ট এক্সিস্ট এক্স মানে হলো এই এক্স মানে হলো কে সাইক্লিস, এক্স মানে কে সাইক্লিস। এবার দুটো সাইকেলের মাঝে যা থাকবে সাইন দিয়ে দিবে, এখানে যেমন ডট আসছে ডট দিয়ে দিলাম, সাইকেলের ভেতরে দিয়ে দিবে। ঠিক আছে, রেজিস্ট ঠিক আছে, ব্যাস এই তিনটি শ্রেষ্ঠকে শ্রেষ্ঠকে তিনটি রুল। এবার আছে কাফটক, কাফটকে কি হয়েছিল সার্কেলের যা রুল তাই ইনসাইড অফ দি কার্ভ, ইনসাইড অফ দি কার্ভ, কার্ভটাকে ইনসাইড অফ দি কার্ভ হবে। ঠিক আছে, এরকম আছে, তাহলে হচ্ছে এইচ ডাব্লু, যেমন সুইম ঠিক আছে, তাহলে শুরুতে এস ডাব্লু আগে বলেছি, এটা শ্রেষ্ঠকে যা কাস্টকে তাই এরা মাঝে আসে, মাঝেও আসে শেষেও আসে, যেমন নোজেস লসেস মিডিলে আসে, নেসেসিটি ঠিক আছে,
शुरू के एच डब्ल्यू एस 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 जेड एस सी और मिडिल एस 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 जेड एस सी और ये हल बिग सर्कल रूल। एवं पर्टिकुलर कौन वार्ड नहीं डिसकस कर एक्सरसाइज आदि फ्रॉम दिस नाम एक्सरसाइज्ड एक्सरसाइज्ड ভিক্ষা করে ডিটেইল দিলাম। पॉलिसी फाइनल वाल इज फाइनल स्टॉक पॉलिसी जो है छोटो साइकिल लगे पॉलिसी जो है कारण पॉलिसी थे पॉलिसी से তাহলে এখানে কিন্তু বিগ সার্কেল হলো না। এখন যে পুলিশ যে থাকে তখন বড় সার্কেল হবে পুলিশ, ঠিক আছে। এই হলো তোমার বিগ সার্কেল আর কিছুই না, খুব ইজি করে বুঝিয়ে দিলাম। তো বিগ সার্কেল মতলব এস ডাব্লিউ এস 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 জেড এস সি, ঠিক আছে। আর ডাবল কনসোনেন্ট হওয়া চাই, डबल कंसोनेंट एक तो स्ट्रोक का साथ एच डब्ल्यू एस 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 जेड एस सी कोई भी एक तो इसी में से कोई भी एक तो चाहिए, ठीक है। इसके अलावा कोई स्ट्रोक नहीं चलेगा, ठीक। शुरू में अगर बिग सर्कल होगा तो एकदम निश्चित एच डब्ल्यू है, काफ स्टॉक या स्टे स्टॉक इसी में अगर बिग सर्कल शुरू में होगा तो एच डब्ल्यू है। तो चलिए हम बताते हैं रूल कैसे। एक तो स्टेस्टो के साथ साइकिल अगर होगा तो लेट पोर्शन होगा। साइकिल का जो रूल आप लोग किए थे वही रूल, शुरू में जैसे स्विच बिग सर्कल टी स्विच बिग सर्कल चे एच डब्ल्यू, शुरू में एच डब्ल्यू स्विच बिग सर्कल गे, और लास्ट में अगर बिग सर्कल होगा तो उसमें एस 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 जेड एस सी कोई भी एक तो इसमें से कोई भी एक आएगा। जैसे मान लीजिए डेजेस डी बिग सर्कल केसेस के बिग सर्कल रेसेस रे बिग सर्कल चेसेस चे बिग सर्कल, और बीच में भी आएगा बिग सर्कल जैसे एग्जिस्ट एग्जिस्ट एक्स मतलब के सर्कल ये तो सर्कल दोनों मिला के बड़ा सर्कल हो गया तो बिग सर्कल टी, और दोनों सर्कल का बीच में कोई अगर साइन आएगा कोई भी साइन डिप्टॉम या डैश या डॉट वो बीच में आप दे सकते हैं। तो ये हो गया बीच में, ठीक है। अच्छा काफ स्टोक के बारे में इन साइड ऑफ द कर्व जो सर्कल का रूल था वही, तो शुरू में जो एच डब्ल्यू है एच डब्ल्यू शुरू में होगा जैसे स्विंग एच डब्ल्यू एम स्विंग बिग सर्कल सेम सेंस एंड नोजेस एम बिग सर्कल लॉसेस एम बिग सर्कल नेसेसिटी एम इसके बीच में आ गया नेसेसिटी एम बिग सर्कल टी, ठीक है। और अगर मान लीजिए बिग सर्कल बाद एक साइकिल आ गया जैसे एक्सरसाइजेस ई एक्स ई आर सी आई ए सी एस वो कहाँ होगा बिग सर्कल करके छोटा सा एक साइकिल बाहर तरफ निकल देने पड़ेगा। तीन ठो के लिए और बड़ा नहीं होगा, दो ठो के लिए बड़ा होगा, और तीसरे में कोई एस आएगा तो छोटा सा एक तो बाहर में साइकिल करना पड़ेगा। छोटा छोटा साइकिल कर दो जो तीन नंबर साइकिल फाइनल भाग आने से तो स्टॉक साइकिल नहीं होता है, जैसे पॉलिसी फाइनल भाग है पॉलिसीज बिग सर्कल नहीं होगा पॉलिसी से पॉलिसीज आ गया, ठीक है। तो स्मॉल साइकिल हो गया, अगर पुलिसेस पुलिस पुलिसेस पी एल बिग सर्कल। तो यही हो आज का क्लास, आप देखिए कितना ईजी प्रोसेस में बता दिया।
आप लोग देखिए दो चार टे वार्ड पीटमैन बुक खोल के एक्सरसाइज खोल के निकल के आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस बहुत करने पड़ेगा, प्रैक्टिस बिना प्रैक्टिस से स्टेमिना नहीं होता है। एक रोज़ प्रैक्टिस किया तो दो रोज छूट गया, वैसे नहीं होगा, रोज़ करने पड़ेगा। दो घंटा करके दीजिए बस, काफ़ी है। तो ठीक है दोस्तों, ये चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फ्रेंड सर्कल को लिंक कर दीजिए, स्टेनोग्राफी चैनल जो है आप लोग का शेयर कीजिए, लिंक कीजिए। ओके, थैंक यू फॉर ऑल व्यूअर्स।